हरिओम। जीवन अविराम संघर्ष और समायोजन का नाम है। यानी संघर्ष सामर्थ्य और समायोजन विवेक। और ये संघर्ष संबंधों में भी होते हैं, परिस्थितियों में होते हैं और प्राकृतिक परिवर्तनों में भी होते हैं। जिस समय प्राकृतिक परिवर्तन होता है, सामान्यतया जब सर्दी आ रही है और गर्मी जा रही है, या सर्दी जा रही है गर्मी आ रही है, तो कुछ उथल पुथल होती ही है। और उस उथल पुथल में क्योंकि हम संघर्ष में लग जाते हैं, अपने आप को मौसम के अनुसार एकोमोडेट करने के संघर्ष में, या किसी और कारण से हमारी जीवनी शक्ति का ह्रास हो रहा होता है, कम इम्यूनिटी रह जाती है, तो ऐसे समय पे हमें कुछ बीमारियां घेर लेती हैं। और जो प्राय मौसम के परिवर्तन के समय समस्या आती है, उनमें नज़ला जुकाम एक बहुत आम सी समस्या है। लेकिन क्योंकि हम चाहते हैं कि हम हमेशा ठीक ठाक रहें, और ये चाहना गलत नहीं है, लेकिन केवल ये चाहने की इच्छा से हम जो ठीक ठाक रहने के नियम हैं उनको भूल जाते हैं। बस इच्छा मात्र रह जाती है। उस वजह से हम सोचते हैं कि हमारी वर्किंग एफिशिएंसी इफेक्ट ना हो, हमारा काम खराब ना हो, इसलिए बस कोई ऐसा इंतज़ाम कर लें कि कुछ दवाई खा लें और हमारा नज़ला जुकाम ठीक हो जाए। नज़ला जुकाम थोड़ा सा बढ़ जाए तो वो खांसी का रूप ले लेता है, वो सरदर्द को बढ़ा देता है, वो अगर हम और कमज़ोर पड़ गए तो वो बुखार भी कर देता है। यानी छोटी सी समस्या को हमने टाला, उस वजह से दिक्कत हुई। और दवाइयों में इसका ईमानदारी से देखें तो कोई इलाज है नहीं, ये स्पष्ट बात है। क्योंकि जो इससे संबंधित दवाइयों के विज्ञापन भी आते हैं, वो यही कहते हैं कि जुकाम आफत है, फलानी दवाई राहत है। तो राहत इलाज नहीं होता है। इलाज है आपकी अपना विवेक और अपनी संघर्ष की शक्ति। क्योंकि राहत के नाम पर, जैसे एक देश ही है, एक परिवार है, तो वो अड़ोस पड़ोस से मदद लेकर के परिस्थिति को बनाए रख सकता है, अपने आप को संतुलित किए रख सकता है। लेकिन अगर वो अपनी शक्ति विकसित नहीं करेगा तो निश्चित रूप से पड़ोसी देश उसको घेर ही लेंगे, बीमारियां हमें घेर ही लेंगी। तो ऐसी स्थिति स्वाभाविक है। पुरानी परंपरा में हमारे यहाँ जब नज़ला जुकाम हो जाता था, तो और वजह से अब ये श्रावण मास समाप्त हो गया, होने को है, तो उस समय में ये प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ती है। और डॉक्टर्स भी बहुत बिजी हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें तो राहत देनी है, आपको आपकी समस्या का समाधान उन्होंने करना है। तो इस समय के लिए पुराने ज़माने में हम लोगों को दे दिया जाता है कि भाई जुकाम हो रहा है, इसलिए जमें, जिनको गांव में सीमी कह देते थे, अपने हाथ से ही जमें बनाई जाती थी आटे से, और उनको सुखा करके गर्मियों में बनती थी, मई जून में, क्योंकि फिर श्रावण में उन्हें पता है कि मौसम का उपद्रव होगा, तो उस समय इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो मुझे अच्छी तरह से याद है, हमारे दादाजी परदादाजी कहा करते थे, भाई जुकाम सा हो रहा है, थोड़ा सीमी का पानी बना देना। यानी जमें पानी में उबाल देना, उसमें थोड़ा सा मीठा डाल देना, और मैं वो पी लूँगा, मैं ठीक हो जाऊँगा। ऐसे ही आयुर्वेद में भी बहुत से उपाय हैं। लेकिन मैंने कहा कि पहली चीज़ यही है कि हमारा सोर थ्रोट हो गया है, हमारे नाक से पानी बहने लगा है, हमारा बलगम थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है, छींकें आने लगी हैं, खांसी आने लगी हैं। इनको बीमारी मत समझिए। हाँ, सच कह रहा हूँ, ये बीमारी है ही नहीं। ये जो बाहर से वायरस हमारे ऊपर हमला कर रहा है, उसके खिलाफ शरीर का युद्ध का उद्घोष है। चिल्ला देते हैं हमारे सिस्टम
कि वायरस इरिटेट कर रहा है, उसको हे फीवर भी कह देते हैं हम, कि नाक में जो बाल हैं वहाँ पर कुछ सेंसेशन होने लगता है। उससे लड़ने के लिए शरीर अपने आप से अपनी कुछ चीज़ें पैदा करता है, जिसको आप नाक का बहना कह देते हैं। क्योंकि की बात भी नहीं, बल्कि आप उसे नाक का बहना कह देते हैं। फिर और लड़ाई में अगर आप कमज़ोर थोड़ा कहीं पड़ रहे हों तो वो लड़ाई और गाढ़ी हो जाती है, यानी आपका श्लेष्मा गाढ़ा हो जाता है, आपके कंठ पे उसका प्रभाव होता है, तो आपको खांसी की स्थिति आ जाती है। नाक में अंदर की ओर जब वो प्रवेश पाने लगता है तो आप छींके मारने लगते हैं, शरीर का तापक्रम बढ़ जाता है, यानी हर तरफ से युद्ध जारी है। तो ये वायरस है कौन सा? कोई भी हो सकता है, हमला तो किसी भी रूप में हो सकता है। कुछ वायरस ऐसे थे जिनका नाम हमें नहीं पता था, लेकिन हम लड़ते थे। आज उनका नाम पता चल गया कि कोरोना वायरस है, राइनो वायरस है। इसमें कोरोना वायरस का काम कम है, राइनो वायरस का काम ज़्यादा बताया जाता है। हमारे चिकित्सक भी इस बात को बताते हैं। लेकिन उनसे लड़ने के लिए जो ये हमारे अंदर बगावत शुरू होती है, वो इसलिए कि ये हमारे शरीर में प्रवेश ही पाते हैं नाक के माध्यम से। यानी किसी ने छींका, मैंने छींका, तो वो वायरस को मैंने फेंक दिया बाहर, वो पड़ोसी को भी लग गया। मैंने नाक साफ की, रुमाल से की, कपड़ा रख दिया, या कोई सज्जन आए उनसे हाथ मिला लिया तो मैंने परोस दिया वो वायरस उनको। मुझे खांसी आई, मैंने फेंक दिया तो वो किसी के पास चला गया। तो इस तरह से, यानी नाक के माध्यम से, आँख के माध्यम से और मुंह के माध्यम से ये वायरस फैलता है। तो उसमें हवा का भी प्रकोप है, उसमें छींक का भी प्रभाव है, उसमें खांसने का भी प्रभाव है, थूकने का भी प्रभाव है, और सबसे ज़्यादा ये फैलता है हाथ मिलाने से। इसलिए जो एहतियात हम लोग कोरोना वायरस के जब महामारी फैली थी उस समय बरत रहे थे, तो उसको ऑन एंड ऑफ हमको अपना लेना चाहिए। और जब ऐसे समय आते हैं तो उस समय तो खास तौर से हमें हाथ मिलाना, वैसे भी नहीं मिलाना, हमारी संस्कृति में कहीं हाथ मिलाने की परंपरा नहीं है। लेकिन यही बीमारी से बचने के लिए एक समय आया कि भारत की इस परंपरा को पूरे विश्व ने अपनाया। दूसरे समृद्ध और एडवांस्ड जो देश हैं उनके राष्ट्राध्यक्ष भी हाथ जोड़ करके नमस्ते करना उन्होंने शुरू कर दिया। अब हम लोग फिर उसी तरह से पुनर्मुष्को भव, फिर वैसे ही सो कॉल्ड एडवांस होने की कोशिश कर रहे हैं। एडवांस आप हैं, आपको एडवांस होने की कोशिश नहीं करनी है, आपको तो सिर्फ अपनी व्यवस्था को समझते हुए पालन करना है। तो एक तो ये एहतियात हमें बरतने हैं कि ना, अगर हम अपने परिवार में औरों को बचाना चाहते हैं और हमें नज़ला जुकाम हो गया है तो थोड़ा सा उनसे दूरी बना करके रखें, जिससे कि हवा के द्वारा उनको वायरस परेशान ना करे। हमारी छींक के द्वारा, हमारे श्लेष्मा के द्वारा, हमारे तौलिए के द्वारा, हमारे रुमाल के द्वारा खास तौर से, और हमारे ये जो आलिंगन और हाथ मिलाने की बात है, इससे वो फैलता है। तो इससे हम अपने आप को थोड़ा सा समाज से अलग करके रखें। बच्चों को, बूढ़ों को, गर्भवती स्त्रियों को ये जल्दी लग जाती हैं चीज़ें, इसलिए उनका हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए। दो तीन चीज़ें ऐसी हैं जो प्रकृति ने हमारे लिए इसी मौसम में की। एक तो मैंने जवे की बात आपको बताई, जिनको आप लोग नूडल्स कह देते हैं आजकल, लेकिन वो नूडल्स तो बेसन उसकी बनी हुई होती हैं, क्या मैदा वगैरह की बनी होती हैं, आटे की नहीं होती हैं। आटा पूरा वो है जिसके अंदर चोकर भी है, क्योंकि चोकर के अंदर ये ताकत है कि वो आपके जो ये इम्यूनिटी है इसको बढ़ा करके रखे, नज़ले का शमन कर सके। और कितने कमाल की बात है कि हमारे पर्व जो हैं वो ऐसे हैं कि उनके साथ ये चीज़ें जुड़ी हुई हैं। ऋषियों को, हमारी बुजुर्गों को ये पता था कि किस समय क्या समस्या आने वाली है, इसलिए उस समय के आहार में, उस समय के प्रसाद में उन चीज़ों को शामिल कर दो। तो इस समय श्रावण में जो जवे हैं, आप देखते हैं रक्षाबंधन पे जवे बनाने का ही रिवाज है, लेकिन वो ऐसे आर्टिफिशियल उल्टे सीधे तेलों में बने हुए नहीं होते जो आप बाज़ार से ला करके बस डाला पकाया हो गया, बस ऐसे करके जो बनाते हैं वो नहीं। घर में बने हुए जवे जो हमारी आवश्यकता की पूर्ति भी करते हैं और उनमें हित छिपा हुआ है, उसका प्रयोग करेंगे।
दूसरी चीज़ इस समय जो हमारे लिए प्रकृति देती है, इसी मौसम में शुरू हो गया, आप जाइए जंगल में, मैं जाता हूँ तो मुझे झट से पता चल जाता है कि ये चीज़ आ गई है। मतलब वो है विभीतिका, उसको विभीतिकी भी कह देते हैं, विभीतिकी, विभीतिका या बहेड़ा, ये उसके नाम हैं। तो ये इतने गजब की चीज़ है कि आपको नज़ला, जुकाम, खांसी और इतना ही नहीं, कंठ से संबंधित जितने भी रोग हो सकते हैं आपके, मतलब चाहे वो टॉन्सिल्स हैं, चाहे वो ख़ास तौर से जो थायराइड की समस्या है, थायराइड या हाइपरथायराइडिज्म, दोनों स्थिति में वो सब में काम करेगा। तो वो प्रकृति आजकल आपको दे रही है, ताज़े बहेड़े आ रहे हैं, तो उन बहेड़ों को आप इस्तेमाल करिए, उनका सुखा करके पाउडर बना लीजिए, या उनको जब पाउडर बनाएंगे तो उसका गुठली निकाल दीजिए, गुठली निकाल करके जो उसके ऊपर का छीलक है उसका प्रयोग करना है, और पाउडर बना करके आप उसमें थोड़ा सा जो अश्वगंधा है, यानी आधा चम्मच बहेड़े का चूर्ण, आधा चम्मच अश्वगंधा, इनको शहद में मिलाइए, आराम से उसको चाट लीजिए, सेवन करिए। नहीं है ऐसा तो केवल, क्योंकि अश्वगंधा इम्यूनिटी को बढ़ाने वाली चीज़ है, ऐसे वो नहीं है तो आप केवल बहेड़े का चूर्ण ले सकते हैं। नहीं चूर्ण बनाने की आप में लग रहा है कि कहाँ बनेगा, अभी तो सूखा भी नहीं, पता नहीं गीला है क्या होगा, तो आप बना बनाया चूर्ण ला सकते हैं। नहीं है तो सबसे अच्छा है कि आप ताज़ा बहेड़ा लाएं, नहीं है तो जो सूखा हुआ मिल रहा है वो ले लीजिए, और उसको आधा लीटर पानी के अंदर उसको पकाइए खूब अच्छे से, और इतना पकाइए कि उसमें लगभग 300 जो मिलीलीटर पानी है वो जल जाए, या मान लो मोटी तरीके से कि वो आधा रह जाए। जो आधा रह गया तो उसको दिन में 2 बार आराम से सिप करके आप उसको पीजिए। ये आपको सेवन करना है, यानी विभीतिका का सेवन करना है, बहेड़े का। उसके साथ अश्वगंधा भी अगर है तो बहुत ज़्यादा अच्छा है, शहद मिल जाएगा तो बहुत ज़्यादा अच्छा है, और इसके साथ ही जो जवें हैं, मतलब वो जो उसमें मीठा डाल करके, शक्कर या गुड़ डाल करके उसको पकाएं तो उसका जो पानी है गर्म सा, उसका आप सेवन करें, ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो ये आपके आहार की चीज़ें जो नहीं, और एक बहुत ज़्यादा उपयोगी चीज़ वो भी प्रकृति दे रही है, मेरा उसमें कोई योगदान नहीं है। अमरूद आ गए अब बाजार में, प्रकृति को पता है कि मेरे बच्चों को ये दिक्कत आने वाली है, तो माँ की तरफ हम ध्यान नहीं दे रहे, लेकिन माँ तो हमारा पूरा ध्यान कर रही है। तो अमरूद लाइए, और अमरूद को आप, जो बेस्ट तरीका है वो है उपले की आग में उसको भूनना, लेकिन अब क्योंकि हम प्रचलित भाषा में कहें उसको बेक कर लीजिए। अब उपले की आग में बेक होता था, उपला जलाया, उसका धुआं निकल गया, तो जो गर्म राख है उसके अंदर उसको डाल देना, और उससे जो ऊपर का हिस्सा है वो उसका जल जाता है, अंदर का हिस्सा बहुत अच्छे से पक जाता है, तैयार हो जाता है। तो वो वाला अमरूद हमें सेवन करना चाहिए। और अगर ऐसा नहीं है, अक्सर बाद में कई साधक जिज्ञासा करते हैं, पूछते हैं जी हमारे यहाँ अब उपले नहीं है तो हमें कोई और रास्ता बता दो, तो फिर काम चलाऊ व्यवस्था है कि आप अपने जो गैस का चूल्हा है उसके ऊपर एक किसी सरिये में, किसी नुकीली चीज़ में अमरूद को फंसा लीजिए, उसको अच्छे से जला लीजिए, ऊपर का हिस्सा जब जल जाए तो उसे निकाल करके ठंडा कर लीजिए थोड़ा सा, लेकिन गरम गरम लेना है, जलता हुआ तो नहीं, गरम गरम। तो ऊपर की पपड़ी उतारे उसका सेवन कर लीजिए। अगर आपके पास ओवन है तो थोड़ी सी देर के लिए उसमें कर लीजिए, लेकिन जो सर्वोत्तम, मैं इसीलिए सर्वोत्तम से वर्तमान की ओर चल रहा हूँ, तो सर्वोत्तम यही है कि उसको भूबल कहलाती है, यानी गोबर के उपलों की जो राख है वो सर्वोत्तम है और तत्कालिक प्रभाव उसका होता है। तो इस तरीके से उसका सेवन करिएगा। बहुत सी जो यौगिक क्रियाएं हैं वो भी इसमें हेल्पफुल हैं। मैं अगले ही एपिसोड में आपको वो यौगिक क्रियाएं बताऊंगा जिनको करने से आपकी इम्यूनिटी बनी रहेगी, और जिन रास्तों से ये आपके वायरस आपके अंदर घुसे हैं, क्योंकि आपको ध्यान होगा
कि मोक्षायत अंतर्राष्ट्रीय योग संस्थान ने कोरोना वायरस में आपको कोरोना रोधी योग प्रोटोकॉल दिया था और एक युद्ध कोरोना के विरुद्ध चलाया था हमने, जिसमें लाखों लोगों ने लाभ लिया और यौगिक क्रियाओं से अपने उस वायरस को 3 तरीकों से, एक तो ये कि उसको हम नाक से रास्ते आया, जिस रास्ते आया उसको हम बाहर फेंक दें, दूसरा ये था कि हम उसको सुखा दें, तीसरा ये था कि हम उसको बर्न कर दें, यानी उसे नष्ट होना ही है और हमको स्वस्थ रहना ही है। तो उसी तरीके से हम ये जो कोल्ड एंड कफ के वायरस हैं, जो मैंने कहा कि ये तो जो दिखाई देता है वो तो शरीर की जिंदा रहने का प्रमाण है कि शरीर उस वायरस से लड़ने में लग गया है, आपको थोड़ा सपोर्ट करना है, बस निकल जाएगा। तो उससे पूरी तरह से और अच्छे से वो निकलने में यौगिक क्रियाएं भी जो हेल्पफुल हैं वो अगले एपिसोड में आप देखिएगा, इंतज़ार करिएगा। हरिओम।